सर्दी, खांसी, जुकाम और कफ की समस्या से अगर आप परेशान हैं तो मैं आपके साथ एक बहुत अच्छा घरेलू नुस्खा शेयर करने जा रही हूँ। ये जो होम रेमेडी हम बनाएंगे फ्रेंड्स, ये बच्चे, बड़े, बूढ़े सभी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो इसे आप भी अपने घर पर बनाइए और सर्दी, खांसी से छुटकारा पाइए। आजकल आप सभी जानते हैं कि जो बीमारियां फैल रही हैं उसमें हम पहले से ही इस तरह से होम रेमेडी का सेवन करके हम काफ़ी हद तक इन बीमारियों से बच सकते हैं। तो यहाँ पर जो नुस्खा हम बताने जा रहे हैं वहाँ पर आपको चाहिए अदरक, लौंग और काली मिर्च। ये सभी आपके घर में उपलब्ध होती ही हैं। तो यहाँ पर मैंने 15 लौंग ली है और 15 से 20 काली मिर्च ली है और ये मैंने ली है अदरक। और साथ ही में और एक चीज़ इसमें हम डालेंगे वो है शहद। तो ये चारों चीज़ आपके घर में मिल ही जाती है, तो इनसे आप बहुत अच्छी होम रेमेडी तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक गैस पर पैन रखा है और उसमें ये लौंग और काली मिर्च डाल दी है। फ्रेंड्स, घर में बच्चे, बड़े, बूढ़े सभी इस रेमेडी का सेवन कर सकते हैं और खांसी, जुकाम, कफ से छुटकारा पा सकते हैं। आप होम रेमेडी को पाउडर फॉर्म में बनाकर पहले से घर में रख लीजिए और जब आपको लगे घर में जुकाम हो रहा है या खांसी है या गले में दर्द है, कफ की प्रॉब्लम है, तो तुरंत आप इस होम रेमेडी को दीजिए, बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छा नुस्खा है। तो यहाँ पर ये देखिए जो लौंग है उसका कलर चेंज होने लगा है, तो बस थोड़ी देर और हम इसे भुनेंगे। इनमें से खुशबू भी अब आने लगी है, तो इस तरह से आप इन्हें रोस्ट कर लीजिए। देखिए वाइट वाइट हो गई है लौंग और काली मिर्च। अब गैस के फ्लेम को ऑफ कर लेंगे और ये देखिए ये मैंने लिया है खलबट्टा और इसके अंदर ये हम डाल देंगे और अब हम ये लौंग और काली मिर्च को कूट लेंगे इस तरीके से और इसका पाउडर तैयार कर लेंगे। बहुत ही आसानी से कूट कर ये पाउडर तैयार हो जाएगा। आप इन्हें मिक्सी के जार में भी पीस कर तैयार कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर थोड़ी ही मात्रा में यह रेमेडी बनाई है, इसलिए मैंने इन्हें कूट कर तैयार कर रही हूँ। अगर आप ज़्यादा मात्रा में पाउडर तैयार कर रहे हैं तो आप मिक्सी के जार का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए ये पाउडर तैयार हो चुका है। इस तरह से इस पाउडर को बनाकर इसे आप एयर टाइट जार में स्टोर करके रख सकते हैं। इसका सेवन कब करना है, कितनी मात्रा में करना है, ये सब जानकारी मैं अभी आपको देने वाली हूँ। तो यहाँ पर मैंने एकदम फाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। बदलते मौसम के साथ जुकाम, फीवर, सर्दी, खांसी बहुत तेज़ी से होने लगती है, तो ऐसी स्थिति में बहुत ज़रूरी है इस तरह की रेमेडीज़ का हम सेवन करें ताकि हम सुरक्षित रह सकें और अपने परिवार को भी सुरक्षित रख सकें। अब मैंने उसी खलबट्टे में अदरक को लिया है और इसमें मैं कूट लूँगी। बहुत अच्छे से कूटना है, थोड़ा बारीक ही। तो यहाँ पर मैंने इसे कूट लिया है। अब कूटे हुए अदरक को इसे छलनी में रख के दबा कर रस निकाल लें या एक साफ कपड़े में रख कर पोटली बनाकर निचोड़ दें, रस निकल आएगा। ये अदरक का रस लगभग 1 से 1.5 चम्मच के लगभग है। अब जो हमने लौंग और काली मिर्च का पाउडर तैयार किया है ये इस रस में डाल देंगे। अब इसमें आपको लास्ट इंग्रेडिएंट शामिल करना है और वो है शहद। अब आप 1 से 2 चम्मच के लगभग शहद ऐड कर दीजिए। शहद हमारी सेहत के लिए अच्छा होता ही है, साथ ही ये सर्दी, खांसी, जुकाम में राहत पहुंचाता है। तो शहद इसमें ऐड कर दिया। अब इसको काफ़ी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसे कैसे सेवन करना है बता देती हूँ। तो देखिए 4 साल से 8 साल तक के बच्चों को 1/4 चम्मच देना है दिन में 2 बार। 9 साल से 13-14 साल के बच्चों को आधा आधा चम्मच दिन में 2 बार दीजिए और 14 साल से ऊपर के बड़े और बुजुर्ग लोग इसे दिन में 2 बार 1-1 चम्मच ले सकते हैं। सुबह इसे नाश्ता के पहले लेना है। इसे लेने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना है। आधा घंटे कुछ भी नहीं खाना है, बाद में आप कुछ भी खा सकते हैं। रात को इसे आपको सोने से पहले लेना है। लेने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना है। इसका सेवन करने से सर्दी, जुकाम, खांसी, गले का खराश, दर्द सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाती है। बहुत अच्छी होम रेमेडी है।
हमारा ये घरेलू नुस्खा होम रेमेडी अगर आपको भी फ्रेंड्स अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि हमारा आने वाला सारे नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। थैंक यू।